अगर सीढ़ियाँ चढ़ते हुए और उठते बैठते हुए आपके घुटनों में कड़ाकों की आवाज़ आती है तो ये एक्सरसाइज़ आपके लिए है। इसमें आपने करना क्या है, सीधे लेट के अपने घुटनों के नीचे आपने कोई गोल तकिया या कोई ऐसी चीज़ रख देनी है जो आपके घुटने को थोड़ा सा ऊपर उठाए, फिर अपने घुटने से उसको दबाएं। आपने टांग अपनी बिल्कुल सीधी रखनी है, घुटने से नीचे की तरफ ज़ोर लगाना है। उस ज़ोर को लगा के कुछ देर के लिए आप काउंटिंग करें, लाइक 10 तक गिनती गिनें, उसके बाद उसको छोड़ दें। ये एक्सरसाइज़ आप दिन में 5 दफ़ा कर सकते हैं, 10-10 दफ़ा। इस एक्सरसाइज़ को करने से आपके वीएमओ मसल होता है, हमारे थाई का एक ख़ास मसल होता है जिसकी ताकत आपकी नी की स्टेबिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी होती है।